बर्तन बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट अति भीषण बात्यारे परिणत है मोका 6 एनडीआरएफ टीम मुतयन कोस्टगार्ड टीम सजाग आसंता काली लैंडफॉल तेबे आसुची बड़ बात्या मोका जानिबा संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पाउछंती आपनकर सांगो साथी मानकु वीडियो शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बज रखतांतु तबे आसुची बड़ बात्या दक्षिण पूर्व बंगोपसागर सुष्ट लघुचाप परवर्ती समय घनीभूत हुई डीप डिप्रेशन एवं एबे बात्यारे परिणत होइछे। तेबे आज बात्या मोका भीषण बात्या और परवर्ती समय अति भीषण बात्यारे परिणत होबार संभावना रही। आसंता काली बात्या मोका लैंडफॉल नहीं सूचना देइछि पानीपाग विभाग। तेबे एने भारतीय पानीपाग डीजी मृत्युंजय महापात्र सूचना देइछन्ति। तेबे बात्या मोका को दृष्टि रखी पश्चिमबंग 6टी जातीय विपर्यय मुकाबला बल जहाँकि एनडीआरएफ टीम मुतयन कर मध्य 3टी टीम रामनगर ब्लॉक 1 रामनगर ब्लॉक 2 एवं हलदिया मुतयन कर अन्य 3टी टीम मध्य गोसाबा कुलताली और काकद्वीपरे गोटे टीम एवं हिंजलीगंज एवं संदेश खाली रे गोटे लेखाएं टीम मुतयन कर व्यतीत कोस्टगार्ड को मध्य अलर्ट रखा उपकूलवर्ती अंचल गुड़िक कोस्टगार्ड विपर्यय परिचालना दल गुड़ी सतर्क रहिबाकु कुहाଯାଉଛି। तेबे एमाने ओडिशा एवं पश्चिमबंग सीमार उपकूलवर्ती अंचल गुड़िक मुतयन रहिबे। तेबे भारतीय पानीपाग विभाग सूचना अनुसार बंगोपसागर सुष्ट बात्या मोका गतकाली रातिरे भीषण बात्यारे परिणत होई आज अपराह्न अति भीषण बात्यारे परिणत होइछे। तेबे आसंता काली सकाळे बांग्लादेश और म्यांमार मध्य बात्या मोका लैंडफॉल करिवार संभावना रही। पश्चिमबंगर किछि अंचल बात्यार प्रभाव देखा मिलिबो। तेबे यार प्रभाव में ओडिशार किछि स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। तेबे मत्स्यजीवी को समुद्र मध्य को न जापाई कहिछि भारतीय पानीपाग विभाग। या सहित हेल्पलाइन नंबर जारी कर जाइछे। जल यात्रा करबाकु थिबा यात्री तथा पर्यटक माने 03192 245 555 किंबा 232714 किंबा टोल फ्री नंबर 180034 52714 सह जोगाजोग करी अधिक सूचना पाई परिबे।